देखती हैं आपको सुनते कानों। लाइक सब्सक्राइब करने वाले तमाम दोस्तों को हमारी टीम की तरफ से अस्सलामु अलैकुम। आज नई वीडियो लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। माशाल्लाह, वाह जी वाह, सुभान अल्लाह। अरे सोने लो। और मुझे काफ़ी मैसेज आ रहे थे कि शफाक भाई हमारे 1.5 जो है वो स्मूथ नहीं हो रहे, शोर कर रहे हैं, बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा साल। तो हम बहुत परेशान हैं। टैबलेट प्लेट उनकी काफ़ी ख़राब है, जिसे होल्डर रॉकर आर्म भी कहते हैं। तू समझा? तो कोई टेंशन नहीं, आज इंशाल्लाह वो मसला आपका हल हो जाएगा। बोलने दे। ये जब आपकी पुराने मॉडल की ख़राब होगी तो आप नए मॉडल की फ़िट कर लें, जेनवन लें और इससे फ़िट कर लें। ये क्या बात करता है यार। ये प्लेट बहुत अच्छी है पुराने मॉडल की, इस वजह से मैं रिकमेंड नहीं कर रहा क्योंकि वो जेनवन नहीं आ रही। तो ये बेहतर है और ज़बरदस्त है और मैं यूज़ भी कर रहा हूँ। होल्डर रॉकर हम इसे कहते हैं और ये काफ़ी मजबूत डिज़ाइन में है, कास्ट टाइप है और काफ़ी मजबूत डिज़ाइन में है। और इस प्लेट की खासियत ये है कि वाइब्रेशन में कन्फर्म कमी आएगी इंशाल्लाह। और इसमें टैपर एडजस्ट करने की ज़रूरत कम से कम पड़ती है, मतलब बार बार लूज़ नहीं होते, ये इसकी खासियत है। और मुरम्मत में ये बहुत आसान है। तीन स्टेप हैं और ये खोल के आप रिपेयर भी कर सकते हैं। सबसे पहला स्टेप है, हम फ्लिंच बोल्ट खोलेंगे इसका। तू समझा? ये खोल के उसके बाद आपने इसका शाफ्ट रोकर आर्म को बाहर की तरफ निकाल लेना। क्या बात कर रहे रे बाबा। ये आपने शाफ्ट इसकी बाहर आ गई। क्या है? कोई ग्रिप नहीं है इसके पास, ये लौंडा हवा में उड़ रहा है, ऐसे कैसे अटक सकता कोई? अब ये इसका रोकर आर्म ये बाहर आ गया। अब इसमें जो चीज़ भी ख़राब है ना, आप वो इजीली चेंज कर लें। ये दोनों चीज़ें अलग अलग, ये सब हर चीज़ अलग मिल जाती है। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? ये बोल्ट, फ्रेंच बोल्ट, शाफ्ट रोकर आर्म, ये जो शाफ्ट है इसकी ये भी आपको अलग से नहीं मिल जाती है, और इसका रोकर आर्म ये भी आराम से मिल जाते हैं। ये डिस्पेंसरी क्या नाटक है रे? और आप इसे चेंज करें और ये दोबारा आपकी बिल्कुल ठीक हो गई। इसको फिट करना बहुत ही आसान है, आप खुद भी कर सकते हैं। जो ये सुराख वाली जगह है जहाँ बोल्ट फिट होना है, ये आएगी इस तरफ। आपने इजीली से ऑयल लगाना है और फिट कर देना है। ये फिट करने के बाद आपने ये ऊपर से इसका फ्लेंच वाला जो बोल्ट है वो टाइट कर देना है। टाइट करके ये हमारा टाइट हो गया। अब ये रेडी है फिटिंग के लिए। और पुराने मॉडल में इसको फिट करना बहुत ही आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। कि आप वो तारें, उसके अंदर एक पतरी होती है दो बोल्टों के साथ, उस पतरी को आप निकाल लें। पुश राडों की आप पतरी निकाल लेंगे, उसके बाद बोल्ट लगा दें वाशरों के साथ, और ये आराम से आप फिर उसे उसके ऊपर रख के फ़िट कर लें। इसके फ़िट करने के दो तरीके हैं, एक एज इट इज़ आप फ़िट कर लें, दूसरा अगर आप चाहते हैं कि डावल लगे, क्योंकि इसमें डावल की जगह होती है ये सुराखों में, तो आप डावल लगवा के भी फ़िट कर सकते हैं। दोनों तरीके ठीक हैं और दोनों में इंशाल्लाह आपकी मोटरसाइकिल का मसला हल हो जाएगा। भाई मज़ा आया, और मैं ये जो मज़ा है तो उम्मीद है कि इंशाल्लाह आपको समझ आ गई होगी। नहीं। अगर नहीं समझ आई तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, कोई मसला नहीं, इंशाल्लाह मैं आपको पूरा गाइड करूँगा। तो अच्छी वीडियो के बाद ब्रेक भी बनता है। टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा, अपने गिरदोनवा का ख्याल रखिएगा, और इस प्यारे प्यारे पाकिस्तान को, और स्पेशली अपने इस यूट्यूब चैनल का शफाक होंडा व्लॉग्स। वी लव यू, ऑल द बेस्ट एंड स्टे ब्लेस्ड, कीप वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। आपके सामने एक बड़ा सा रेड बटन है। हाँ, है। दबा दिया, आगे बोलो।